इस वॉचमैन इस लड़की से बिजली का बिल बोलकर पेपर पर साइन करा लेता है, लेकिन उसके अंदर उसे लड़की का छक्का पेपर रहता है। इसके बैड यूज आज मैंने एक बच्चे को बुलाकर यूज चेक को बैंक में डीन के लिए बोल देता है और थोड़ी देर के बाद यूज बैंक से कॉल आता है, सर आपके 10 लाख रुपए ऑनलाइन पेमेंट नहीं करने होगा, हैप्पी बैंक पर आकर कैश ले जाइए। और वॉचमैन वाहन से चलकर बैंक के पास जा रही होता है और बैंक वाला ने यूज चेक वेल मैडम को फोन करके वहीं पर बुला लेता है। वॉचमैन बैंक के अंदर आने के बाद यूज बैंक वाला ने उसके साथ कुछ ऐसा किया। अगर यूज जानने से पहले आप लोग भी आपके माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों हो। इसके बाद उसे लड़का लड़की मिलकर यूज वॉचमैन को पुलिस के हवाले कर देते हैं।